Hello students, today I am going to explain static electricity. In static electricity, there are some laws which you should know. Laws of electrostatics. In laws of electrostatic, first law of, I am going to discuss first law of electrostatic. Like charges repel and unlike charges attract each other. Like charges means same charges. For example, positive and positive, or negative charge with negative charge. So if we close two like charges, means same charges, positive, two positive charges will close together, they will repel. Similarly, if we take two negative charges, so both negative charges will repel each other. So we can simply say like charges will repel. And unlike charge means positive with negative. Different charges means unlike charges. So unlike charges always attract. If we take one positive charge and move towards negative charge, so it will attract. So attraction will occur. So between two same charges or like charges, repulsion will occur. And if we take two different charges, so attraction will occur. This is first law of electrostatic. Now I am going to discuss second law of electrostatic. In second law of electrostatic, if we have two charges, either it will be like or unlike. So force of attraction or force of repulsion. So any kind of force will be proportional to its charges. If these two charges Q1 and Q2 are heavily charged, so force of attraction will be increased. If these two charges have less strength, if these two charges have low strength, so force of attraction or repulsion will be decreased. So we can say this force, attraction or repulsion, any kind of force, will be directly proportional to their charge, product of their charges. If the strength is greater, force of repulsion or force of attraction will be greater. And second point is that in this force inversely proportional to square of their distance between them. So if we reduce the distance, this force will increase. If we increase the distance, this force will reduce. This is called, if one quantity is increasing and second quantity is decreasing, we can say it's an inversely proportional relation. This is an inversely proportional relation. When one quantity is increasing and second quantity is decreasing. Static electricity mein aaj hum laws of electrostatic discuss karenge. लॉज ऑफ इलेक्ट्रोस्टेटिक में फर्स्ट लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टेटिक सिंपली ये है कि अगर दो चार्जेस पॉजिटिव, सेम लाइक चार्जेस प्लीज सेम चार्जेस, अगर दो चार्जेस पॉजिटिव को करीब ले आए तो वो दोनों चार्जेस एक दूसरे को धक्का देंगे, रिपेल करेंगे. इसी तरह अगर हम दो निगेटिव चार्जेस को करीब लेकर आए तो निगेटिव चार्जेस मीन्स सेम चार्जेस, एक जैसे चार्जेस, इन्हें लाइक चार्जेस कहते हैं, ये भी एक दूसरे को धक्का देंगे, रिपेल करेंगे. सिमिलरली अगर हम दो अनलाइक चार्जेस पॉजिटिव और निगेटिव को करीब लेकर आएंगे तो ये दोनों चार्जेस एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे,
एक दूसरे को अपनी तरफ कशिश करेंगे. दिस अट्रैक्शन विल अकर ड्यू टू डिफरेंस ऑफ देयर चार्जेस. ये जो इनके दरमियान अट्रैक्शन है, ये इनके चार्जेस डिफरेंट होने की वजह से होती है, जिसे हम अनलाइक चार्जेस कहते हैं. तो फर्स्ट लॉ ये है कि लाइक चार्जेस एक दूसरे को रिपेल करते हैं और अनलाइक चार्जेस यानी कि डिफरेंट चार्जेस अट्रैक्ट करते हैं. अब आते हैं सेकेंड लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक की तरफ. सेकेंड लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक ये कहता है कि फोर्स, फोर्स से मुराद अट्रैक्शन भी हो सकती है. अगर दो लाइक चार्जेस हैं तो रिपल्शन होगी और दो अनलाइक चार्जेस हैं तो अट्रैक्शन होगी. तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हो या फोर्स ऑफ रिपल्शन हो, ये फोर्स उनके चार्जेस के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शन होती है. इसके क्या मतलब हुआ? इसका मतलब सिंपली ये हुआ, अगर हैवीली चार्ज है, चार्ज बहुत ज्यादा है, तो ऑब्वियसली उनका प्रोडक्ट का जो वैल्यू होगी दोनों चार्जेस की वो भी ज्यादा होगी. तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या फोर्स ऑफ रिपल्शन भी बहुत ज्यादा होगी. अगर चार्ज हैवीली चार्ज है तो उनका प्रोडक्ट जो होगा वो ज्यादा होगा. ज्यादा होगा तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन भी ज्यादा होगी. अगर वो प्रोडक्ट की वैल्यू कम है, दोनों कम चार्ज है, तो क्या होगा कि उसके दरमियान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन जो भी फोर्स है वो डिक्रीज होगी. तो जब एक क्वांटिटी इंक्रीज करती है और दूसरी क्वांटिटी भी इंक्रीज करती है, या एक क्वांटिटी डिक्रीज हो रही है दूसरी क्वांटिटी भी डिक्रीज हो रही है, तो हम कहते हैं ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. तो यहां पर ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन उन चार्जेस के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है. अब दूसरी बात, अगर इन फोर्सेस इन दोनों चार्जेस के दरमियान डिस्टेंस ज्यादा कर देंगे तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन क्या होगी? कम हो जाएगी. अगर फोर्स करीब ले आएंगे तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्लोज होंगे. अगर चार्जेस क्लोज होंगे तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डिस्टेंस कम होगा, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन ज्यादा होगी. तो इस तरह से जब फिजिक्स में एक क्वांटिटी कम हो रही हो दूसरी क्वांटिटी इंक्रीज हो रही हो, तो हम कहते हैं ये इनवर्स प्रोपोर्शन है. तो ये इस तरीके से यहां पर इनवर्सली प्रोपोर्शन होगा. डिस्टेंस आप डिस्टेंस का स्क्वायर कम कर देंगे तो फोर्स बढ़ जाएगी, और डिस्टेंस का स्क्वायर बढ़ा देंगे तो ये फोर्स कम हो जाएगी. तो सेकेंड लॉ ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक कंसिस्ट ऑफ टू पॉइंट्स. फर्स्ट, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू प्रोडक्ट ऑफ देयर स्ट्रेंथ ऑफ चार्जेस. एंड सेकेंड, दिस फोर्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शन टू स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन देम. नाउ आई एम गोइंग टू डिस्कस इलेक्ट्रिक फील्ड. व्हाट इज इलेक्ट्रिक फील्ड? सो फर्स्ट यू शुड नो इलेक्ट्रिक फील्ड इज अ रीजन वेयर अ स्मॉल चार्ज एक्सपीरियंस एन इलेक्ट्रिक फोर्स. दिस इज अ रीजन व्हेन अ चार्ज एक्सपीरियंस अ फोर्स. ये वो तमाम एरिया होता है जहां पर कोई चार्ज एक्सपीरियंस करता है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड फॉर्म होती है जहां पे वो चार्ज कोई फोर्स एक्सपीरियंस करता है. दिस इज इलेक्ट्रिक फील्ड. अगर फोर्स ज्यादा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ज्यादा है, तो ये एरिया बढ़ जाएगा. अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कम है तो ये एरिया कम हो जाएगा. तो वो तमाम एरिया जहां पर कोई चार्ज कोई इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स महसूस करता है वो एरिया कहलाता है इलेक्ट्रिक फील्ड. इन इलेक्ट्रिक फील्ड वी हैव टू टाइप ऑफ चार्जेस. विल ड्रॉ टू टाइप ऑफ चार्जेस, पॉजिटिव और निगेटिव. इन पॉजिटिव चार्जेस वी शो एरोस आउटसाइड विच विल मूव अवे फ्रॉम सेंटर आउटसाइड फ्रॉम द सर्किल. You can see in first figure positive charge. In here, this is positive charge. So arrows will show outward from this charge. This is shows electric field line of positive charges. Positive charges में arrows जो हम electric field को show करते हैं वो बाहर की तरफ होते हैं, ठीक है, जैसे आपको ये नजर आ रहा है. इसी तरह negative charges के अंदर नेगेटिव चार्जेस में एरोस इनसाइड मूव करते हुए आपको नजर आ रहा है. तो नेगेटिव चार्जेस में तमाम एरोस नेगेटिव होते हैं इनसाइड इनसाइड. सो इन नेगेटिव चार्जेस यू कैन सी ऑल एरोस विल मूव
inside the negative charges. This direction will show negative charges, negative electric field. This is electric field of negative charge, where arrows will show towards the circle. It will move inside the circle. And very, very important point, the direction of electric field gives the direction of electric force acting on free positive charge. All electric field shows from positive to negative. Positive electric field will move out, and negative all electric force or will electric field will move inside the negative charges. So in different electrical field, we always show from positive, arrows will move outside, and in negative charge, we show all electrical field inside.